नमस्कार सांग माने केंता अछन समस्त के मोर जोहार। आज मुई कि पाई सम्बलपुरी कहूँ भावुचन बाबू एटा बड़ कथा अच्छे जेटा कि आमर केन्दुझर डिस्ट्रिक्ट गौरव जोड़ा ब्लॉक खणी प्रसिद्ध सेठी आमर जोड़ा महोत्सव होगापाई जाऊे से मुई सम्बलपुरी आज टिके टिके कहूँ। तो आपण मैंने समस्ते योगदान दे जोड़ा महोत्सव को सफल करंतु एवं 2023 जोड़ा महोत्सव जमी विराट बड़ गोटे सफल हम से ही चेष्टा करंतु एवं स्पेशल एडिशन रे आमर रहीचन समस्ते ओडिसी डांस रही मॉडर्न डांस रही डॉग कंपटीशन रही वन मैन एक्ट रही सबकि रही आपड़ आसुन एवं देखुन मु आपण मानक पोस्टर शेयर करुच्ची पोस्टर रे सब रही एवं स्पेशल एडिशन रे मंटू छुरिया जे कि आमर सम्बलपुर बहुत बड़ नामी दामी कलाकार सम्बलपुरी भाषार आउ आमर जे विक्टर अच्छी मुंबई रे जे सिंगर अच्छी से आमर आसुचन है जे जोड़ा को आउ सुमन पात्र आसुचंती जे कि आमर हॉलीवुड जगतर बड़ कलाकार। तो मु आपन को पोस्टर शेयर करुच्ची आपण मैंने देखंतु 20 जनवरी 2023 रु 22 जनवरी 2023 पर्यंत ये महोत्सवटी चलो आसिकी आप एंजॉय करूँ सब परिवार सब आसिकी एंजॉय करूँ। यहाँ हूँ सांग मैंने से बैनर जोड़ा कि मु आपण मानकु शेयर करी आउ ये हूँ देखु स्पेशल आपंकर जो अट्रैक्शन रहिबो ओडिशा डांस ओडिसी डांस मॉडर्न डांस ब्यूटी कंपटीशन फैंसी ड्रेस कंपटीशन डॉग शो वन मैन एक्ट आउ आपण मानक पई स्पेशल सब रहिबे मंटू छुरिया जे कि आमर डाहाण पाखरे देखंतु रहिचंती बैनरटी टिके ये टाणी हो जाइए मु टिके सीधा कर दिए तापर मु आपण मानक देखौछि। एटा देखंतु सांग माने एटा मंटू छुरिया आसमे आमर एरिया रे घुमरा बाजा बाजबो सम्बलपुरी नाच हेबो मंटू छुरिया गीत गाइबो आउ आमर ये होचे मुंबई रो आसबो मुंबई रो विक्टर जे कि आमर नामी दामी कंठशिल्पी आउ ये होचे आमर सोनम पात्र जे कि आसबो ओडिशा रो आमर नामी दामी गोटे कलाकार देखो 20 रु 22 पर्यंत रहिबो 23 तारीख आमर रहिबो नाई तेणु आसिकी समस्ते देखिकी जातु जोड़ा महोत्सव एंजॉय करंतु आ लाइक करूँ मोर वीडियो को आ शेयर करंतु।